हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर अर्पित जैन, स्पर्श वेलनेस क्लिनिक इंदौर से। और आज हमारे साथ है वर्तिका मैम। जी मैम, आपको क्या परेशानी थी, बताइए। मुझे लोअर बैक में पिछले 1 साल से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम था, लास्ट दिवाली से। ओके। और मैंने 1-2 जगह दिखाया, हाँ, तो मतलब उतना ज़्यादा फ़ायदा नहीं हुआ। ठीक है। आपने कहाँ दिखाया था इसके लिए? मैंने बॉम्बे में दिखाया था, मैं वहीं रहती थी। अच्छा। फिर अब यहाँ शिफ्ट होना था, तो इसलिए फिर मैंने वहाँ पे ऑफ करके मुझे लगा मैं यहाँ पे दिखाऊंगी अभी। ओके। सो तो हमारी एक फ्रेंड है, उनसे रिव्यू मिला था आपका काफ़ी अच्छा कि आप ओके। वहाँ पे जाइए, आपको बेस्ट रिजल्ट्स मिलेंगे। ओके। सो हम फिर आपके किसका? पास आए फिर। नेम मुझे एक्चुअली अभी याद नहीं ओके है। ओके ओके। सम ठीक। सॉर्ट ऑफ समबडी कॉल ओके ओके बनारस से। ओके ओके। सो बनारस। हाँ, ओके। बनारस से उनका मिला था। हाँ। तो उन्होंने कहा आपका काफ़ी अच्छा है, आपके जो जो भी पेशेंट्स वगैरह रहते हैं काफ़ी अच्छा रिव्यूज़ है, तो इसके लिए हम यहाँ पर आए। ठीक है, तो कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस जो आपने सुना था उनके सौरभ जी अभी से? तक तो काफ़ी अच्छा है, जी। बहुत अच्छा। मुझे बहुत रिलीफ है। पहले आपको और क्या क्या इशू आता था? पहले तो वॉज लाइक अगर मैं सुबह सो रही हूँ तो उठने में ही मुझे 15 मिनट लगता था बेड से उठने में, इतनी ज़्यादा मेरा बैक पेन था, ओके। लोअर बैक पेन। ठीक है। उसके बाद में फिर जब मैं यहाँ पर आई, थोड़ा 2-3 डेज़ का जो भी आपका कोर्स रहता है मैंने किया, तो मुझे काफ़ी रिलीफ मिला। एटलीस्ट आई वॉज एबल टू गेट अप फ्रॉम दी बेड इन द मॉर्निंग। ओके। सो अभी तो मुझे काफ़ी 99.9% फ़ायदा है। ओके। अब ये सब मैं फॉलो करूँगी। आप एक्टिविटीज़ सारी आप कर एक्टिविटीज दी हैं? सारी हो रही मेरी, जो यस। आपके हाउस होल्ड वर्क हैं या जो आपकी डेली एक्टिविटीज़ हैं, हाँ, उनको सभी को आप कर रहे हैं? यस यस। कब से अब कर रहे हैं सारी एक्टिविटीज़ आप? यहाँ पे आने के बाद में एटलीस्ट 4-5 डेज़ के बाद ही आई स्टार्टेड। ओके। हाँ, आप सेटिस्फाइड हैं ट्रीटमेंट से? यस, वेरी मच, ओके। वेरी मच। थैंक यू।